अगर आप अपनी बिल्ली को सिर्फ ड्राई फूड खिलाते हैं तो क्या होता है, चलिए जानते हैं। बिल्ली उसे आराम से खा लेती है, लेकिन वक्त के साथ वह सुस्त होने लगती है। उसके बालों की चमक कम हो जाती है, पंजे सूखने लगते हैं, जोड़ अकड़ने लगते हैं। ज्यादातर बिल्ली पालने वाले यह बात समझ ही नहीं पाते। अक्सर उन्हें यह भी मालूम नहीं होता कि ड्राई फूड में कुछ जरूरी पोषक तत्वों की कमी होती है। ड्राई फूड बहुत ज्यादा प्रोसेस किया जाता है। इस प्रक्रिया के दौरान प्राकृतिक प्रोटीन जैसे कोलेजन खत्म हो जाते हैं। इस तरह रोज आपकी बिल्ली ऐसा खाना खाती है जो पेट तो भर देता है, लेकिन उसके जोड़, त्वचा, पंजे और बालों को सही सपोर्ट नहीं देता। इसलिए अपनी बिल्ली को ड्राई फूड के साथ साथ वेट फूड भी देना चाहिए, जिससे बिल्ली की डाइट बैलेंस रहती है और बिल्ली स्वस्थ रहती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करने के साथ साथ फॉलो कर